तो रेशमी साड़ी मेरी कविता का शीर्षक है, अभी रिसेंटली लिखा है। तो कहा है कि जब तुम रेशमी साड़ी के पल्लू को अपने बाएं कंधे पर डाल देती हो, लगता है जैसे किसी निर्मल धारा ने पहाड़ की ढलान से दोस्ती कर ली। सिले हुए कपड़ों के बंधन से परे ये 6 गज का विस्तार तुम्हारे अंगों पर जब सरसराता हुआ लिपटता है तो समय की गति थोड़ी धीमी हो जाती है और फिजा में एक अनकही सुगंध फैल जाती है। तुम्हारी कमर पर नजाकत से बंधी वो नाजुक सिलवटें मानो तिस्ता की बेपरवाह लहरें हों जो बल खाती हैं तुम्हारी हर कदम के साथ, बड़े ही अदब से छोड़ अपना रौबदार रवानी और मुझे भा ले जाती हैं एक अपार मंजिल की ओर। वो रेशम की चमक तुम्हारी त्वचा से जब एक गहरा संवाद करती है, मेरी आंखों की चुगली कर जाती है जब रेशम की वो चमक मेरे चेहरे पर अपना प्रभाव फैलाती है। जब तुम अपनी बिखरी हुई जुल्फों को एक नजाकत से झटक लेती हो और साड़ी का वो चमकता हुआ किनारा तुम्हारे मुखड़े पर को घेर लेता है तो पूनम का चांद भी पिघल जाता है बड़ी बेनी से। आंखों में काजल, माथे पर बिंदी और वो धानी रंगों वाली साड़ी बहार में भी फुहार ला देता है इस प्रकृति में। ये लिबास नहीं, ये एक पूरी सृष्टि है जो खुद को तुम्हारे व्यक्तित्व में समाहित कर जाता है। वो तेरी पाजेब की रुंझुन और साड़ी के रेशमी घेरे का जमीन को चूमना मेरे कवि मन को थोड़ा और आशिक कर जाता है। जब तुम्हारी लचक से बल खाती वो साड़ी वातावरण में एक संगीत बिखेर जाती है। तुम्हारी उंगलियां जब साड़ी की चुन्नटों को संभालती है बड़े इत्मीनान से कोई कलाकार अपनी अनुपम कृति को आखिरी रूप दे रहा हो मान और खुद को आत्मसात कर रहा हो उन चुन्नटों में। श्रृंगार रस के सारे रंग फीके हैं जब तुम उस सादगी इसमें सामने आती हो। तुम एक साड़ी नहीं पहनती बल्कि साड़ी तुम्हें धार कर धन्य हो जाता है।